नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज हमारे पास एक 32 इंच की एलईडी टीवी आई हुई है, जिसमें ये फॉल्ट आ रहा है। इस तरह का डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं। साउंड हमारा ओके है और साउंड आ रहा है, आवाज़ आ रही है, लेकिन ये डिस्प्ले इस तरह से ब्लिंकिंग कर रहा है। इसमें हमने ऑडियो दिया हुआ है अलग से, और ये ऑडियो वीडियो कनेक्शन हमने दिया हुआ है और इसमें आवाज़ बराबर आ रही है और इस तरह से हमारे डिस्प्ले पर स्क्रीन आ रही है, आप देख सकते हैं। तो आज हम इस फॉल्ट को रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम टीवी को खोल लेंगे और टीवी को खोल करके हम दिखाएंगे इस तरह के फॉल्ट को किस तरह से दूर किया जा सकता है। और ये हमारा पैनल भी ख़राब हो सकता है या मदरबोर्ड से कुछ फॉल्ट आ सकते हैं। तो इस तरह के फॉल्ट को हम देखेंगे कि हम किस तरह से चेक करते हैं, और हमारा डिस्प्ले ख़राब है या मदरबोर्ड से फॉल्ट है, हम उसको आज चेक करेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने टीवी को ओपन कर लिया हुआ है। और यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए हो तो ठीक है, यदि नहीं किए हो तो जल्दी से जा करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जैसे हम वीडियो कोई अपलोड करें आपके पास तुरंत पहुंच जाए। और टीवी को ओपन करने के बाद इसमें जो ये स्पीकर का वायर और कीपैड लगा हुआ है, जो कि ये कीपैड से ऑन करने पर ही टीवी ऑन होती है, इसको हम इसमें से अलग कर लेंगे। और अलग करने के बाद जो है तब इसको ढक्कन को हटा कर रख देंगे, और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से इस फॉल्ट को दूर किया जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी कोई सेट को खोला जाए तो उसमें सबसे पहले आपको उसके सप्लाई के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, किस सेक्शन में किस कंपोनेंट में कितना वोल्ट मिलना चाहिए। यदि आपको सप्लाई की जानकारी नहीं है तो आप फॉल्ट को दूर नहीं कर सकते। इसके लिए आपको फॉल्ट को दूर करने के लिए सबसे पहले आपको बेसिक जानकारियाँ होनी आवश्यक हैं, जिसके लिए आपको सप्लाई के बारे में जानकारी होना चाहिए कि किस सेक्शन में कितना वोल्ट आना चाहिए, और उस सेक्शन को ऑन होने के लिए तभी तो हमारा वो सेक्शन पूरी तरह से काम करेगा। यदि सप्लाई आपको नहीं मालूम है कितना वोल्ट सप्लाई आती है, तो आप कैसे जान पाएंगे कि हमारा ये सेक्शन ओके है या ख़राब है या लीकेज है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सप्लाई के बारे में जानना है, जिसके लिए सबसे पहले हम बोर्ड को खोल लेंगे, और खोलने के बाद ही हम इसमें चेक कर पाएंगे पूरी तरीके से। और इसमें सबसे पहले तो हम जब टीवी को ऑन कर लें या टीवी का ढक्कन खोल लें ऊपर से, खोलने के बाद इसमें जो एलवीडीएस की केबल होती है इसको थोड़ा साफ़ कर लें, और साफ़ करने के बाद वापस से लगा लें। और ये देखिए, इसका नंबर है हमारा 8TR8376671। और हम आपको दिखाते हैं कि इसमें एक हमारा जो कंडेंसर लगा हुआ है, ये 12 वोल्ट सप्लाई जिससे हमारी आती है, और ये कैपेसिटर हमारा फूला हुआ है और ये लीक हो चुका है जो इस साइड से यहाँ पर है। तो इसको सबसे पहले जब आप इस तरह के कोई भी सर्किट को खोलें और उसमें जितना भी ये कंडेंसर इस तरह से लीक हुए हों, उनको सबसे पहले चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि इन कैपेसिटर की वजह से जो हमारी सप्लाई होती है वो सप्लाई हमारी वीक हो जाती है और सप्लाई कम आती है, जिसके कारण से भी हमारे सेक्शन में जिस सेक्शन की वो सप्लाई रहेगी उस सेक्शन में फॉल्ट आ सकता है। और इसके लिए कंडेंसर को पहले चेंज कर लें। तो कभी कभी क्या होता है कि ये कंडेंसर का हमारा लीक हो जाने के कारण से सप्लाई बराबर नहीं आती है, उसके कारण से भी इस तरह के फॉल्ट आ जाते हैं। तो इसके लिए सबसे अच्छा यही होता है कि पहले हम कैपेसिटर को चेंज कर दें, और चेंज करने के बाद ही वापस से फॉल्ट को ढूंढें, जिससे कि फॉल्ट को ढूंढने में आसानी होगी और
शायद फॉल्ट भी हमारा दूर हो सकता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस कैपेसिटर को चेंज कर लेंगे और चेंज करने के बाद ही हम फॉल्ट को ढूंढते हैं। और टीवी को हमने फिर से ऑन किया हुआ है और हम आपको दिखाते हैं कि हमारा फॉल्ट अभी भी सेम फॉल्ट बना हुआ है। और सबसे पहले हम उस कैपेसिटर को चेंज करेंगे और उस कैपेसिटर को चेंज करने के बाद हम दूसरे फॉल्ट के लिए देखेंगे, इसलिए कि हो सकता है कि ये फॉल्ट उसी कैपेसिटर के कारण से ही आ रहा हो। तो उससे यदि वो ख़राब हो है तो हमारा सप्लाई भी, जो मदरबोर्ड को हमारी सप्लाई जाती है 12 वोल्ट, जिसके वजह से भी पूरी तरह से काम नहीं करेगी वो सप्लाई। और ये कैपेसिटर जो आप देख रहे हैं, हम इसको चेंज कर लेते हैं। चेंज करने के बाद देखते हैं क्या फॉल्ट है। हमने कैपेसिटर को निकाल लिया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसकी वैल्यू है 470 UF 25 वोल्ट और ये लीक हो चुका है। तो सबसे पहले हम इसकी जगह पर दूसरा कोई नया लगाएंगे और नया लगाने के बाद देखते हैं कि हमारा फॉल्ट दूर होता है या नहीं होता है। जिसकी वैल्यू भी सेम है 470 25 वोल्ट। तो इस कंडेंसर को हम लगाएंगे और लगाने के बाद देखते हैं कि हमारा फॉल्ट दूर होता है या नहीं। तो अभी तो इससे कह नहीं सकते कि इसी कैपेसिटर के कारण से ही इस तरह की फॉल्ट आ रहा है, क्योंकि ये फॉल्ट डिस्प्ले का भी हो सकता है। इस तरह के फॉल्ट अक्सर डिस्प्ले से ही आते हैं। तो सबसे पहले हम इसको लगा करके चेक करते हैं। हमने इसको लगा लिया है और लगाने के बाद अब इसकी जो बड़ी हुई पिन है इसको काट दें और काटने के बाद अब इसको बोर्ड को सीधा करके हम ऑन करके देखेंगे कि हमारा फॉल्ट दूर होता है नहीं। यदि हमारा फॉल्ट दूर नहीं होता है तो हम दूसरे फॉल्ट के लिए देखेंगे। और इस तरह के फॉल्ट, जैसा कि हमने आपको बताया कि अधिकतर फाइनल से ही आते हैं, जो कि हमारा डिस्प्ले ख़राब होता है। तो इसकी बटन ख़राब है, इसलिए हम इसको चिमटी से शॉर्ट करेंगे। देखिए टीवी हमारा ऑन हो चुका है और अब हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारा फॉल्ट पूरी तरीके से दूर हो चुका है। तो इसमें वही कंडेंसर के वीक होने के कारण इस तरह के फॉल्ट था इसमें। और हम इसका ढक्कन पीछे से लगा देंगे और लगाने के बाद इसमें ये भी कनेक्शन देते हैं और देखते हैं हमारा वीडियो किस तरह से आ रहा है। यदि हमारा फॉल्ट पूरी तरीके से दूर हो चुका है तो हमारा वीडियो भी पूरी तरीके से आने लगेगा। टीवी को हमने ऑन कर दिया और देखिए हमारा वीडियो और ऑडियो पूरा हमारा पूरी तरीके से ठीक तरह से काम कर रहा है। तो इस तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आपके जो भी प्रश्न हो वो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज आमची ताई असती तर काय म्हणली असती? राग धरा म्हणली असती का लेकीच्या संसारासाठी